स्लीप एपनिया के पेशेंट्स को वेट रिडक्शन बहुत ज़रूरी है, उनका वजन कम होना। एक करवट लेके सोएं, क्योंकि हम लोग जब सोते हैं तो हमारी ज़ुबान चित्ते लेटने से हमारी ज़ुबान फेरिंजियल स्पेस होती है, उसे हमें बहुत ज़्यादा खराटे आते हैं। तो एक करवट लेके सोएं। हमेशा दूध का प्रयोग करें सोते समय, क्योंकि उसमें मेलाटोनिन हार्मोन होता है, उसके कारण से आपको एक अच्छी नींद आती है। सोने के पहले टी कॉफ़ी वर्जित है। अल्कोहल का कंजप्शन, ट्रैंक्विलाइजर, स्लीपिंग पिल्स का प्रयोग बिल्कुल नहीं करें, ये आपके स्लीप एपनिया को बढ़ा सकते हैं। और हमें रात में हमारे जो शावर लेके सोए, उससे भी हमारे पेरिफेरल ब्लड का जाने से भी हमारा ब्रेन के अंदर ब्लड का सप्लाई कम होने से हमें अच्छी नींद आती है। तो ये कुछ एक कारण है अच्छी नींद के होना चाहिए।